ಅನುದಿನಾ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ ಯಸ್ ಸರ್ ಯಸ್ ಟೀಚರ್ ಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಮ್ಯಾಮ್ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سمویدا اردو ویڈیو لیسنز دیٹ بلاری پریزنٹڈ بائی حافظہ ام سلمہ اسسٹنٹ ٹیچر گورنمنٹ اردو ہائر پرائمری اسکول سی بی بلاری کرناٹکا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ام سلمہ معاون معلمہ گورنمنٹ اردو ہائر پرائمری اسکول ویسٹ بلاری سے اس ای کلاس میں آپ تمام کا خیر مقدم کرتی ہوں خوش آمدید بچوں امید کرتی ہوں بچوں آپ تمام اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بخیر و عافیت ہوں گے آج میں کلاس شروع کرنے سے پہلے ایک حدیث شریف بیان کرنے کی سعادت حاصل کر رہی ہوں جو ابن ماجہ اور مشکات سے لی گئی ہے سماعت فرمائیے بچوں طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم وودیع العلم عند غیر اہلہ کمقلد القنازیر الجواہر واللؤلؤ والذہب حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے اور نااہل کو علم سکھانے والا ایسا ہے جیسے خنزیر کے گلے میں جواہرات موتی اور سونے کا ہار پہنا دیا ہو حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ اس حدیث کے تحت فرماتے ہیں کہ علم سے مراد اس حدیث میں وہ علم ہے کہ جو مسلمانوں کو وقت پر ضروری ہے مثلا جب اسلام میں داخل ہوا تو اس پر خدا تعالی کی ذات و صفات کو پہچاننا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو جاننا واجب ہو گیا اور ہر اس چیز کا علم ضروری ہو گیا کہ جس کے بغیر ایمان صحیح نہیں اور جب نماز کا وقت آ گیا تو اس پر نماز کے احکام کا جاننا واجب ہو گیا اور جب ماہ رمضان آ گیا تو روزے کے احکام کا سیکھنا ضروری ہو گیا اور جب مالک نصاب ہو گیا تو زکوٰۃ کے مسائل کا جاننا واجب ہو گیا اور اگر مالک نصاب ہونے سے قبل مر گیا اور زکوٰۃ کے مسائل کو نہ سیکھا تو گنہگار ہوا چلیے بچوں اس حدیث شریف کے بعد میں آپ سے چند سوالات پوچھتی ہوں آپ جوابات دیجیے پہلا سوال ہے پچھلی کلاس میں آپ کون سی نظم پڑھے تھے بچوں ہاں تو آپ پچھلی کلاس میں حمد پڑھے تھے دوسرا سوال اس طرح ہے حمد کسے کہتے ہیں امید کرتی ہوں بچوں آپ اس کا جواب جانتے ہوں گے ہاں جواب ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف میں لکھی گئی نظم کو حمد کہتے ہیں اب آپ کے سامنے تیسرا سوال آئے گا بچوں دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف میں بیان کی جانے والی نظم کو کیا کہتے ہیں امید کرتی ہوں بچوں اس کا بھی جواب آپ
जानते होंगे। हाँ, जवाब है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ में बयान की जाने वाली नज़म को नात कहते हैं। आज की नशिस्त में हम मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की लिखी हुई नज़म नात पढ़ेंगे। सबसे पहले आप अपनी निसाबी किताब, नोटबुक और पेन अपने करीब रख लीजिए और क्लास के दौरान अहम नुकात नोट फरमा लीजिए। बच्चों, आपकी आठवीं जमात की उर्दू किताब जो नौबहारे अदब है, उसमें आपकी किताब में सबक नंबर 3 है, नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस नात को लिखने वाले शायर हैं मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली, जो आपकी नौबहारे अदब किताब में सफा नंबर 11 पर मौजूद है। इसके आमोजिशी महासल इस तरह से हैं बच्चों। पहला है, आज हम नात के माने समझेंगे। नात सुनने और तरन्नुम से पढ़ने में दिलचस्पी का मुजाहिरा करेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार सिफात से वाकिफ होंगे। मालूमात और अल्फाज के जखीरे में इजाफा होगा। मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली के तारुफ से वाकिफ होंगे। अहम नुकात तरह है बच्चों। सबसे पहले शायर का तारुफ, नात की तारीफ, नात खानी, अल्फाज के माने, अशआर की तशरीह, सवालात व जवाबात, और आखिर में है घर पर काम। चलिए बच्चों, सबसे पहले हम शायर का तारुफ जान लेंगे। शायर का नाम है मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली, जिन्होंने ये नात लिखी है। उर्दू अदब में मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की खिदमात बड़ी अहमियत रखती हैं। उन्होंने बच्चों के लिए भी नज़में लिखी हैं। इस निसाबी किताब में शामिल नात हाली की मशहूर नात है, जो मुसद्दसे हाली से ली गई है। मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली 1827 ईस्वी में पानीपत में पैदा हुए। कब पैदा हुए बच्चों? 1827 ईस्वी में। कहाँ? पानीपत में पैदा हुए। दिल्ली आकर गालिब के शागिर्दों में शामिल हुए। सर सैयद की तहरीक से उन्होंने कदीम शायरी का रुख बदला और मुसद्दसे हाली लिखकर उर्दू शायरी में एक हैरत अंगेज इनकलाब पैदा किया। नसर में आपकी तसानी हयात जावीद है, हयात सादी और यादगार गालिब मशहूर हैं। ये आपकी तसानीफ हैं। इसके अलावा मुकदमा शेर और शायरी भी तनकीद का अहम कारनामा है। हुकूमत की जानिब से आपको शम्सुल उलमा का खिताब मिला। मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली का इंतकाल 1914 सनी ईस्वी में हुआ। ये था बच्चों शायर मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली का तारुफ। अब हम नात की तरफ चलेंगे बच्चों। आप बखूबी जानते हैं नात किसको कहते हैं, एक मरतबा फिर हम दोहराएंगे। देखिए आपके सामने गुम्बद खजरा का, जो मदीना मुनव्वरा में मौजूद है, मस्जिद नबवी का गुम्बद खजरा जो है, जहाँ पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़े मुबारक मौजूद है, गुम्बद खजरा का पुरकशिश मंजर आपके सामने है बच्चों। देखिए कितना हसीन मंजर है, सुभान अल्लाह। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में लिखी गई नज़म को नात कहते हैं। इस नात में मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
बेशुमार सिफात बयान करते हुए अपनी गहरी अकीदत का इजहार किया है। अच्छा बच्चों, अब हम जानेंगे कि मुसद्दस किसको कहते हैं। जिस नज़म के बंद में पांच मिसरे हों उसे मखमस, और जिस नज़म के बंद में छह मिसरे हों उसे मुसद्दस कहते हैं। मुसद्दस के हर बंद में छह मिसरे होते हैं। पहले चार मिसरे हम खाफिया और बाकी दो मिसरों के खाफिये और रदीफ मुख्तलिफ होते हैं। आपकी निसाबी किताब नौबहार अदब में शामिल नात मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की लिखी हुई मशहूर नात है, जो मुसद्दस हाली से ली गई है। चलिए बच्चों, हम नात पढ़ेंगे, आप गौर कीजिए। वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बरलाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला, खताकार से दर गुजर करने वाला, बदंदेश के दिल में घर करने वाला, मुफासिद का जेरो जबर करने वाला, हबाइल का शीरो शकर करने वाला, उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। आप मेरे साथ दोहराइए बच्चों। मसे खाम को जिसने कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया, अरब जिस पे खरनों से था जहल छाया, पलट दी बस एक आन में उसकी काया, रहा डर न बेड़े को मौजे बला का, इधर से उधर फिर गया रुख हवा का, वो बिजली का कड़का था या सोते हादी, अरब की जमीन जिसने सारी हिला दी, नई एक लगन दिल में सबके लगा दी, एक आवाज में सोती बस्ती जगा दी, पड़ा हर तरफ गुल ये पैगाम हक से के गूंज उठे दश्तो जबल नाम हक से। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप मेरे साथ दोहराए होंगे नात के अशआर। चलिए बच्चों, अब हम मदीने के मनाजिर, मदीने में गुंबद खजरा मौजूद है मस्जिद नबवी के अंदर, मस्जिद नबवी के पुरकशिश मनाजिर देखते हुए अब हम तरन्नुम से नात सुनेंगे। आप गौर से समाज फरमाइए और दोहराते जाइए, आप बार बार दोहराएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको नात अच्छी तरह ज़बानी याद हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बरलाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराई का गम खाने वाला, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला, खताकार से दर गुजर करने वाला,
खताकार से दर गुजर करने वाला, बदन देश के दिल में घर करने वाला, मफासिद का जीरो जबर करने वाला, मफासिद का जीरो जबर करने वाला, कबाइल का शेरो शकर करने वाला, उतर कर हीरा से सुए कौम आया, उतर कर हीरा से सुए कौम आया, और एक नुस्खे की मियाँ साथ लाया, मसे काम को जिस ने कुंदन बनाया, मसे काम को जिस ने कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया, अरब जिस पे खरनों से था जहल छाया, अरब जिस पे खरनों से था जहल छाया, पलट दी बस एक आन में उसकी काया, रहा डर न बेड़े को मौजे बला का, रहा डर न बेड़े को मौजे बला का, इधर से उधर फिर गया रुख हवा का, वो बिजली का कड़का था या सौतेहादी, वो बिजली का कड़का था या सौतेहादी, अरब की जमीन जिस ने सारी हिला दी, नई एक लगन दिल में सबके लगा दी, नई एक लगन दिल में सबके लगा दी, एक आवाज में सोती बस्ती जगा दी, पड़ा हर तरफ गुल ये पैगाम हक से, पड़ा हर तरफ गुल ये पैगाम हक से, के गूंज उठे दश तो जबल नामे हक से, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बरलाने वाला। कुछ आप तक आपने ना तरन्नुम से नाज सुनी, अब आइंदा हम अब अगला है हमारा अल्फाजो माने की तरफ हम चलेंगे। मलजा, मलजा के माने हैं जाए पना। खताकार या कसूरवार मुजरिम, बदंदेश यानी बुरा चाहने वाला, मावा, मावा के माने हैं ठिकाना, मुफासिद, मुफासिद के माने हैं बुराइयां, दरगुजर करना के माने ही माफ करना,
दिल में घर करना, इन्हें मोहब्बत बढ़ाना। अब हम पहले बंद की तरफ चलते हैं बच्चों। नात में पहला बंद है, वो नबियों में रहमत लखब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बरलाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराए का गम वाला, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला। एक है, ये पहला बंद है बच्चों आपकी दर्सी किताब में, नात में पहला बंद है। देखिए बच्चों, आप ये पहला बंद देखकर ही आपको है ना मुसद्दस के माने समझ में आ गए होंगे। इसमें छह मिसरे शामिल हैं, पहले चार मिसरे हम काफिया हैं और बाकी दो मिसरे इनके मिसरों के काफिया और अदीब है ना मुख्तलिफ हैं, बस इसी को मुसद्दस कहते हैं। चलिए बच्चों, इस पहले बंद के अशआर की हम तशरीह की तरफ चलेंगे। पहले बंद की तशरीह इस तरह है, शम्सुल उलमा मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में मोहब्बत हकीकत और अकीदत के फूल निछावर करते हुए नात में कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया में रहमत का लक़ब पाने वाले हैं, जो कुफ्फार और मुश्रिकीन और हैवानात के लिए सरापा रहमत थे। सूरह अंबिया की आयत नंबर 107 में इस तरफ इशारा किया गया है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक ये इरशाद फरमाया है कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, जिसका तर्जुमा है, ए नबी, हमने आपको सारे आलम के लिए रहमत बनाकर भेजा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कूड़ा फेंकने वाली औरत की भी आप तिमारदार थे। ताइफ, ताइफ के माने हैं बच्चों, ताइफ एक शहर का नाम है। ताइफ में पत्थर मार कर लहूलुहान करने वालों के लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा खैर थे। जालिम मुश्रिकीन को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमान दी और अपनी रहमत के आगोश में सबको ले लिया। गरीबों के मसीहा, गरीबों और मिस्कीनों की मुरादें बरलाने वाले, मुसीबत जदा और गम जदा की गमखोरी करने वाले, फकीरों और ज़ईफों की उम्मीद बंधने वाले, बेबस बेसहारा लोगों की दस्तगीरी करने वाले, सबके काम आने वाले, सबका ख्याल रखने वाले हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके लिए रहमत हैं। चलिए बच्चों, आपने पहले बंद के अशआर की तशरीह सुन ली है, आप अच्छी तरह याद कर लीजिए। अब अगले बंद की तरफ चलते हैं। खताकार से दर गुजर करने वाला, बदंदेश के दिल में घर करने वाला, मुफासिद का जेरो जबर करने वाला, हबाइल का शीरो शकर करने वाला, उतर कर हीरा से सुए कौम आया, और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। चलिए बच्चों, अब हम दूसरे बंद की तशरीह की तरफ चलते हैं, सुनिए। खताकारों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ कर दिया, जो मुश्रिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदजन थे, बरहम थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुरा चाहने वाले थे, आपके दुश्मन थे, उनके दिलों में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जगह बना दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा के खातिल को भी दरगुजर कर दिया, जो फासिद और बदकार थे, उन्हें सही राह बता दी। अच्छाई और बुराई की तमीज सिखाई, कबाइल के झगड़ों को मिटाकर आपस में सुलह कराने वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं।
सबको आपस में मिलाने वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिरा से उतरकर कौम की तरफ आए और अपने साथ एक नुस्खीमिया साथ लाए। हिरा यानी वो पहाड़ जहां कुरान मजीद नाजिल हुआ था। देखिए बच्चों, आपने सुना ना हिरा, गारे हिरा, आप नाम सुने होंगे गारे हिरा, और आप में से बहुत सारे देखे भी होंगे, हकीकत में देखे होंगे, या तो आप है ना टीवी पर या अपने मोबाइल पर देखे होंगे। यह गारे हीरा जो कहाँ है बच्चों, आप जानते हैं ये कहाँ है? हाँ, ये मक्का मुअज्जमा में मौजूद है। एक बहुत बड़ा पहाड़ है जिसका नाम जबल नूर है। जबल नूर की चोटी पर इन्हें बहुत ऊंचाई पर ये गारे हीरा मौजूद है। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसी गारे हीरा में सबसे पहली वही नाजिल हुई थी जो कि इक्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक। चलिए बच्चों, अब हम सवालों और जवाब की तरफ चलते हैं। पहला सवाल है, इस निसाबी किताब में शामिल नात किसने लिखी है? हाँ, जवाब है, इस निसाबी किताब में शामिल नात मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की लिखी हुई है। दूसरा सवाल है बच्चों, मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली को कौन सा खिताब मिला? जवाब, मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली को शम्सुल उलमा का खिताब मिला। तीसरा सवाल है, किस नबी ने रहमत का लकब पाया? ये आपकी नात में सबसे पहला मिसरा है बच्चों, उन नबियों में रहमत लकब पाने वाला, आप पढ़ चुके हैं। जवाब है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमत का लखब पाया। चौथा सवाल है, यतीमों का वाली कौन है? जवाब है, यतीमों की वाली हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पांचवा सवाल है बच्चों, हाली की तसानीफ के नाम लिखिए। हाँ बच्चों, मैंने आपको शायर के तारुफ में समझा दिया है, बता दिया है कि हाली के तसानीफ कौन कौन से हैं। जवाब है, हाली के तसानीफ ये हैं, हयात जावीद, हयात सादी, यादगार गालिब और मुकदमा शेर शायरी। तो बच्चों, आप ये तमाम सवालात के जवाब अपने नोटबुक में लिख लीजिए और अच्छी तरह याद कर लीजिए। इंशाअल्लाह ताला मैं अगली क्लास में आपसे ये तमाम सवाल इंशाअल्लाह मैं पूछूंगी बच्चों। आप अच्छी तरह याद कर लीजिए, नात भी याद कर लीजिए और सवाल के जवाब भी याद कर लीजिए, और अशार की तशरीह जो मैंने बताई है वो भी आप याद कर लीजिए। आपको इम्तिहान में सवाल आएगा कि नात का खुलासा लिखिए, तो आप अशार की तशरीह अच्छी तरह याद कर लेंगे तो आप जवाब लिख सकेंगे, आप खुलासा आसानी से लिख सकेंगे। सवाल, अगला सवाल है, ओ नबियों में रहमत लखब पाने वाला, इस मिसरे में कौन सी कुरानी आयत की तरफ इशारा है? ये भी मैंने आपको बता दिया है बच्चों। जवाब इस तरह है, इस मिसरे में पारा नंबर 17 सूरह अंबिया की आयत नंबर 107 की तरफ इशारा है, जिसमें अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक ये इरशाद फरमाया है कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, जिसका मफहूम ये है, ऐ नबी, हमने आपको सारे आलम के लिए रहमत बनाकर भेजा। चलिए बच्चों, अब मैं आखिर में आपको घर पर काम देती हूँ, ये सवालात नोट कर लीजिए और जवाब लिख लीजिए। तो पहला सवाल है, नात किसे कहते हैं? आप अच्छी तरह जानते हैं बच्चों, मैंने बहुत आसान सवाल दिया है। दूसरा सवाल है, ए नात किसकी लिखी हुई है? तीसरा सवाल है, मौलाना हाली की तसानीफ के नाम लिखिए। चौथा सवाल है, मुसद्दस के हर बंद में कितने मिसरे होते हैं? उम्मीद करती हूँ बच्चों आपको सब अच्छा समझ में आ गया होगा, आशा की तशरीह अच्छे से समझ में आ गई होगी। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अगले दो बंद के अशार की तशरीह के साथ इंशाअल्लाह अगली क्लास में फिर से हमारी मुलाकात होगी।
इस वीडियो को देखने के लिए बच्चों आप तमाम का बेहद शुक्रिया अदा करती हूँ। जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा। अल्लाह हाफिज। अनुदिना अनुक्षणा मनियल्लु कलियोना कलिके यह सहादियली जोते गूडी हेच्चे यह कोना संतसदी Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.